Hello friends, this is Dr. Brajesh Gupta. I am a dentist and I make videos related to dentistry topics. But this video is little different, okay, because in this topic I will speak about facial pain. Okay, it's related to dentistry but still there is a different topic because आई एम श्योर कि हर किसी को अपनी लाइफ टाइम में हेडेक या फेस में दर्द होता ही है और वो फेस में दर्द होने का एक कारण दांत से रिलेटेड भी है। तो आई विल शेयर माई नॉलेज अबाउट दिस काइंड ऑफ डिसऑर्डर, जिसको हम फेशियल पेन बोलते हैं या पेन इन टेम्पोरोमैंडुलर जॉइंट या मसल पेन भी बोलते हैं। इसके पीछे क्या रीज़न होता है और कैसे आप इसको होना अवॉइड कर सकते हैं, अगर आपको ये जानना है तो प्लीज़ ये वीडियो पूरा देखिए और इसमें कोई भी स्टेप स्किप नहीं कीजिए। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। So first of all, I feel all of the people they experience headache. किसी के यहाँ दर्द होता है, किसी के यहाँ दर्द होता है, आइदर दोनों तरफ या एक तरफ दर्द होता है। ओके, वो जब भी फिजिशियन के पास जाते हैं तो फिजिशियन उनको बोलते हैं कि आपके हेडेक अगर एक तरफ हो रहा है तो ये आपको माइग्रेन की प्रॉब्लम है। ओके, आई एग्री कि माइग्रेन से हेडेक होता है, वो आपको मेडिसिन भी देते हैं, लेकिन फिर भी बहुत सारे पेशेंट्स ऐसे होते हैं कि वो उस मेडिकेशन से उनका ट्रीटमेंट नहीं हो पाता है और उनको बार बार दर्द होने की कंप्लेन होती रहती है। धीमे धीमे उनका जो हेडेक है वो उनके पूरे गाल में और गर्दन की तरफ और शोल्डर में होना स्टार्ट हो जाता है, जिसकी वजह से पेशेंट्स ना तो सो पाते हैं ना ही वो ठीक से खाना खा पाते हैं। सो दिस इज़ द सेकंड सिम्टम्स। ओके, तीसरा क्या होता है, कई लोग खाना खाते हैं लेकिन उनके यहाँ दोनों तरफ ये जो जॉइंट है उसमें टक टक की आवाज़ आना स्टार्ट हो जाती है। कुछ पेशेंट्स को क्या होता है कि वो अपना मुंह नहीं खोल सकते क्योंकि उनको यहाँ पे बहुत ज़्यादा दर्द होता है। तो इन सब का रीज़न, बहुत सारे इनके रीज़न हैं, ठीक है, लेकिन कुछ रीजंस जो हैं वो दांतों से रिलेटेड हैं, जो कि मैक्सिमम लोगों को, इवन फिजिशियंस या डॉक्टर्स को भी नहीं पता रहता है। कुछ लोगों को क्या प्रॉब्लम होती है कि उनके कान में से साउंड आना लग जाता है, टिंग टिंग, दिस काइंड ऑफ साउंड दे यूज टू फील। जब भी वो मुंह ओपन करते हैं, क्लोज करते हैं, तो उनको लगता है उनके कान में से साउंड आ रहा है, दैट वी कॉल टिनिटस। कि इस तरीके की भी साउंड आना स्टार्ट हो जाती है। तो सबसे पहले पेशेंट्स क्या करते हैं, वो फिजिशियन के पास जाते हैं। ओके, वो उनको प्रेस्क्रिप्शन देते हैं कि ओके यू हैव माइट बी हैविंग माइग्रेन, यू हैव सम अदर इशूज़, इसकी वजह से आपको दर्द है, तो दवाइयाँ लिख के देते हैं। पेशेंट्स वो दवाइयाँ लेते भी हैं, ठीक है, लेकिन उनकी वो प्रॉब्लम ठीक नहीं होती हैं। आई हैव सीन मोर देन 300 पेशेंट्स लाइक दिस। ओके, उनको ठीक नहीं होता है, बस जितनी देर तक दवाई खाते हैं उतनी देर तक ठीक रहता है। फिर क्या होता है, फिजिशियन क्या बोलते हैं कि ओके आपको शायद ईयर इन्फेक्शन है तो गो टू ENT। तो नेक्स्ट स्टेप पेशेंट के ENT स्पेशलिस्ट के पास जाता है। ENT स्पेशलिस्ट उनको अकॉर्डिंग टू देयर डायग्नोसिस और देयर नॉलेज वो उनको प्रिस्क्राइब करते हैं फ्यू मेडिकेशंस, एंटीबायोटिक या पेन किलर्स, वो पेशेंट्स लेता है। वो ट्रीटमेंट कोर्स भी चलता रहता है, कुछ इवन महीनों तक चलता रहता है। तो पेशेंट्स को उसके बाद भी कुछ रिलीफ नहीं मिलता है। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या है कि पेशेंट्स को हो सकता है मे बी आई प्रॉब्लम, उनको आई साइट में कुछ प्रॉब्लम है, बिकॉज ऑफ दैट पेशेंट इज एक्सपीरियंस पेन इन face and pain headache, so they used to go to ophthalmologist. Ophthalmologist भी चेक करता है and they used to tell कि नहीं आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो all these things all स्पेशलिस्ट ने देख लिया और सब कुछ ठीक हो गया। ओके, और फिर भी पेशेंट्स की प्रॉब्लम ठीक नहीं हुई, तो they used to tell their problems to their पेरेंट्स और फैमिली मेम्बर्स और रिलेटिव्स। फिर उसके बाद द नेक्स्ट स्टेप इज़ द वर्स्ट स्टेप आई एम टेलिंग यू, द पेशेंट दे यूज टू गो टू द साइकेट्रिस्ट। सबको क्या लगता है कि यार सब डॉक्टर्स ने उनको देख लिया एंड फिर भी उसकी प्रॉब्लम ठीक नहीं है, तो ही माइट बी है अंडर स्ट्रेस, उसको किसी कोई प्रॉब्लम है अंदर एंड दिस प्रॉब्लम पेशेंट डजंट वांट टू शेयर विद अस और इवन विद द डॉक्टर्स, so they are going to psychologist. So and that psychologists are putting them different kind of medication like antidepressant, anti-anxiety और sleep medicine. I have seen patients कि वो 6 महीने तक वो दवाइयाँ लेते हैं and still they are suffering from the same problem.
then they used to think no one is able to understand my problem, so what is the solution? Okay, few patients are living with that thing ki no, this is my mind, that's why I am feeling this problem. But I am telling you, dentists are having treatment for that kind of problems. I am not telling ki other doctors are not doing, they have done their part, that part is over, but still you are suffering from the same problem. Okay, so I will tell you, visit dentist at least once for the same problem. Okay, वो सेम प्रॉब्लम के लिए आपको कौन से डॉक्टर के पास जाना चाहिए? यू नीड टू फाइंड आउट वेयर आर द टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट स्पेशलिस्ट. ओके, दिस इज द प्रॉब्लम दैट इज रिलेटेड टू टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट. टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट क्या है? ये जो बोन है जिसकी वजह से हम ओपन और क्लोज अपने माउथ को करते हैं, या फिर जिसकी वजह से मैं बोल पा रहा हूँ, दिस इज़ द जॉइंट. इसमें प्रॉब्लम होती है और इसकी वजह से लोगों को इतनी सारी दिक्कतें आती हैं जिनका ट्रीटमेंट उनको ठीक से नहीं मिल पाता है. ओके, सो जैसे बॉडी में और जॉइंट्स हैं, लाइक हमारे को एल्बो जॉइंट है या फिर नी जॉइंट्स है, इस तरीके का ये जॉइंट है. लेकिन इस जॉइंट में सबसे खास बात यह है कि ये एक बोन को दो जॉइंट सपोर्ट करते हैं. ओके, ऐसा नहीं है मैं सिर्फ ये वाला जॉइंट मूवमेंट कर सकूं और ये वाला मूवमेंट नहीं कर सकते. दोनों जॉइंट्स साथ में काम करते हैं. इन जॉइंट से क्या है, मसल्स अटैच रहती हैं और उसकी वजह से जैसे मैं बोल पा रहा हूँ, खाना खा पा रहा हूँ, और जितनी भी एक्टिविटीज़ होती हैं माउथ की, वो सारी मसल्स की वजह से होती हैं. तो वन इज़ बोन जो जॉइंट है, सेकंड इज़ मसल प्रॉब्लम, थर्ड वन इज़ टीथ. ओके, टीथ की पोजीशन डिसाइड करती है कि ये जॉइंट कहाँ पर रेस्ट करता है. हमारे जो भी ये टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट फोसा होता है वहाँ पर. अगर इसमें से किसी में भी, अगर बोन में, मसल्स में या टीथ में किसी एक चीज़ में भी प्रॉब्लम्स है, तो आपको वो सारी प्रॉब्लम्स होती हैं जो मैंने आपको पहले बताई हैं. सो दिस होल सिनेरियो वी कॉल्ड टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट डिसऑर्डर. और ये फेशियल पेन का एक बहुत बड़ा पार्ट है जो लोगों को, मैक्सिमम लोगों को नहीं पता होता है. ठीक है, लेकिन उसका ट्रीटमेंट है. यस, वी कैन डू दैट ट्रीटमेंट. उसके अलावा आपको फेशियल पेन या फिर जॉइंट की प्रॉब्लम्स किस किस वजह से होती है, इसका एक ब्रीफ आइडिया और मैं आपको दे दूं. जैसे कुछ लोगों को क्या है, आजकल का जो लाइफ स्टाइल हो गया है ऐसा है कि वी आर नॉट गोइंग आउट ऑफ द सन. ठीक है, कोई भी धूप में नहीं जाना चाहता है, तो लोगों में विटामिन डी डेफिशिएंसीज हो जाती हैं. विटामिन डी डेफिशिएंसी की वजह से जो भी हम कैल्शियम लेते हैं, दूध पीते हैं, तो दैट इज़ नॉट बिकमिंग अ पार्ट ऑफ बॉडी, तो उसकी वजह से कैल्शियम डेफिशिएंसी हो जाती है. कि हमारा खाना पीना भी ऐसा है कि विटामिन B12 डेफिशिएंसी होती है. सो ऑल दीज 3 डेफिशिएंसीज ऑफ विटामिन कैन लीड टू द प्रॉब्लम रिलेटेड टू बोन एंड मसल्स. तो उसकी वजह से भी आपको फेस में पेन होना स्टार्ट हो जाता है. दूसरी चीज़ें हैं कि हमारे टीथ, हम कोई हार्ड चीज़ खाते हैं, हमारे टीथ बराबर कांटेक्ट में नहीं आते, तो वो भी एक बड़ा रीज़न है जिसकी वजह से हमारे ये पूरा मसल्स का जो भी प्रोग्रामिंग होती है वो डिस्टर्ब हो जाती है, उसकी वजह से पेन होना स्टार्ट हो जाता है. ओके, तीसरा क्या है, आपको बचपन में कोई ट्रॉमा लग गया है जिसकी वजह से यहाँ पे आपका जॉइंट की ठीक से डेवलपमेंट नहीं हुआ है, उस तरीके की प्रॉब्लम्स है. कुछ लोगों में कैल्शियम डेफिशिएंसीज हैं, उसकी वजह से भी प्रॉब्लम्स होती हैं. सो दीज आर द मेजर कॉज जिसकी वजह से आपको ये सारी प्रॉब्लम्स होती हैं. इसके अलावा जो सब लोगों को होता है, आइदर वो बच्चा है या बड़ा है या बूढ़ा है, सब लोगों को होता है, वो स्ट्रेस. ओके, हमें किसी पे गुस्सा आता है लेकिन हम उससे कुछ कह नहीं सकते, तो व्हाट वी आर डूइंग, वी आर क्लेंचिंग आवर टीथ, और सब कुछ अंदर ही अंदर रहता है. while we are clenching our teeth like this, so we are applying lot of pressure over the muscles and joint. उसकी वजह से this problem used to generate. और ये कोई 1 या 2 दिन में होने वाली प्रोसेस नहीं है. it takes lot of time, almost 10 to 15 years to develop. जैसे हमारे को क्या है, 14 ईयर्स की टीथ एज तक लगभग टीथ आ जाते हैं, 28 टीथ. उसके बाद 25 तक विजडम टीथ भी आ जाते हैं. लेकिन ये प्रॉब्लम्स जो डेवलप होती हैं, ये डेवलप होती है लगभग 25 ईयर्स के बाद. कुछ पेशेंट्स ऐसे हैं, आई हैव सीन दैट काइंड ऑफ पेशेंट्स की 22 ईयर्स ओल्ड गर्ल्स आई हैव सीन रिसेंटली, उसको भी ये शी वॉज सफरिंग फ्रॉम सीवियर फेस पेन. एक लड़की थी जो 14 ईयर्स ओल्ड, बट शी वॉज सफरिंग फ्रॉम द सेम डिजीज़. सो दिस इज, देयर इज़ नो एज ग्रुप. ये कौन सी एज ग्रुप में आएगा, ये किसी भी एज ग्रुप में आ सकता है. द रीज़न इज़ स्ट्रेस एंड और
lifestyle. So this is the thing I want to tell you. Yes, we can treat it. अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम है तो आप कोई टेम्पोरोमैंडुलर जॉइंट स्पेशलिस्ट को ढूंढिए, ओके, और उनके पास जाइए. This is the information I wanted to give you through this video, and in my next session I will tell you how dentists are treating, like even I am treating that kind of patients. So please see my next video also. If you feel this video is helpful to you, please give like to my channel, and thanks for watching. Thank you.